हेलो दोस्तों, आइए ये दिखाता हूँ आप लोग को बॉश का ये जो ड्रिल मशीन है। ये RE10 का है। ये 10 mm का ड्रिल है, बॉश का है। और इसका मतलब आपका लाइट लैप नहीं घूम रहा था, तो मैं इसको बना रहा हूँ और आप लोग को वीडियो दिखा रहा हूँ। तो आप लोग मेरा वीडियो को अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक कमेंट भी कीजिए। और मेरा चैनल वो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और मैं पूरा वीडियो को आप लोग को दिखा रहा हूँ, स्किप ना करके मेरा वीडियो को संपूर्ण देखें। और आप लोग अच्छा लगेगा वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिए। और ये देखिए मैं आप कैसा बनाता है, मैं दिखा रहा हूँ आप लोग को पूरा रिपेयरिंग वीडियो। तो आप लोग को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और देखिए मेरा वीडियो को कैसा लगे। और आप लोग ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तभी पता चलेगा कि मेरा वीडियो कैसा हो रहा है। तो मैं जान पाऊँगा कि मेरा वीडियो सही है कि नहीं है। तो आप लोग थोड़ा लाइक कमेंट भी कीजिए और शेयर भी कीजिए मेरा वीडियो को। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए, प्लीज़ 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 ना। और ये देखिए मेरा वीडियो को देख के आप लोग खुद ही बना सकता है। और आप लोग को वीडियो भी मैं पूरा दिखा रहा हूँ कैसा बनाता है कैसा नहीं। उसको खोल खाल के मैं पूरा आप लोग को सामने में ला रहा हूँ और दिखा रहा हूँ आप लोग कैसा बनाया जाता है। ठीक है, और आप लोग देखिएगा वीडियो।